मैं फिर से स्टार्ट करता हूँ इसे। स्टार्ट किया मैन्युअली में, जैसे कि मेरे कपड़े 2 कपड़े हैं तो मैं उसके अकॉर्डिंग इसके अंदर प्रोग्राम भी ले सकता हूँ। जैसे कि मेरे पास प्रोग्राम मिल जाएंगे। नॉर्मल है, नॉर्मल में आप रोज़ के कपड़े जो रहते हैं आप नॉर्मल में वॉश कर सकते हो। प्लस जेंटल है, जेंटल में क्या है कि हमारे वूलन वाले कपड़े हैं, साड़ी वगैरह है, वो आप जेंटल में यूज़ कर सकते हो। क्विक वॉश में क्या रहता है कि इसके अंदर फास्ट वॉश रहती है। फास्ट वॉश में क्या है कि जैसे कि अपने कबर्ड में कपड़े रखे हैं, क्विक वॉश में आप वॉश कर सकते हो कि अलमारी में कपड़े रखे हैं तो क्या है कि एक चीज में देखिए हमारे कपड़े रखे भी स्मेल आने लग जाती है उसके अंदर। आपने देखा होगा, आपके पास होंगे थोड़ी सीलन वगैरह थी, तो क्या कर सकते हो आप निकाल के क्विक वॉश में फास्ट वॉश कर सकते हो क्योंकि वो गंदे तो नहीं, तो हमें फास्ट वॉश करना था क्विक वॉश में वॉश कर सकते हैं। ये आपका क्विक वॉश प्रोग्राम रहेगा। क्विक वॉश में क्या है कि आपके जो कपड़े हैं वो 25 मिनट के अंदर समथिंग अप्रॉक्सीमेट 25 मिनट के अंदर वॉश हो जाते हैं, जो कि रिंस स्पिन